Hello kids, welcome back. This is your mentor Neetu. We are doing Mathematics Whirlwinds Class 7 by Brain Rule. So today we are doing Chapter 11, Algebraic Expressions and Identities. Very interesting chapter. So let us start getting ready. Carpenters use formulas to calculate a project's material supply. Formulas can be written in different forms. The perimeter of a square can be written as P equals to 4 into A, or area of square is A square. A is the side of the square. देखो आपने देखा होगा जब हम कारपेंटर या अपना कुछ भी घर बनवाते हैं तो उसमें क्या होता है, एक आइडिया होता है, एक फॉर्मूला दे अप्लाई कि इतना हमें मटेरियल यूज़ करना है. सो हाउ दे आर यूजिंग इट, सो बाय यूजिंग फॉर्मूला. So like this, if the side of a square is 120 centimeter, what would be the perimeter of five such boards? हमें board use करना है जो square shape में है, तो हमें उसकी length देखनी पड़ेगी, उसकी side check करनी पड़ेगी, right? So one question is here, how do you write any real life situation using algebraic expression? हम अपने real life में algebra कैसे use करते हैं, कहाँ पे use करते हैं? So let us start introduction. In arithmetic, we come across many patterns and formula while solving various problems. There are generalization of many particular situations. So, example, let the cost of one notebook is rupees 30. Two notebook will cost rupees 60 and three notebook will cost rupees 90 and so on. So, now make a table as given below. हमारे पास क्या है, नोटबुक्स, नंबर ऑफ नोटबुक्स एंड कॉस्ट इज गिवन ओवर हियर. सो वी कैन ईजली फाइंड आउट द कॉस्ट फॉर 10 नोटबुक्स फ्रॉम द अबव टेबल. नाउ ऑब्जर्व द टेबल केयरफुली. फॉर वन नोटबुक द कॉस्ट इज रुपीज 30, फॉर थ्री इट इज 90, फॉर टू इट इज 60, फॉर एक्स नोटबुक इट इज 30x. सो वॉट इज 30x? Cost of X notebooks is rupees 30x. It is the generalization of finding the cost of any number of notebooks. जितनी मर्जी notebooks हों हम उसकी cost find कर सकते हैं multiply by 30 करके. तो X is what? X is the number of notebooks. Okay? So whatever may be the number of notebooks, substitute X with that number to get the cost of that many notebooks. So hence an algebraic expression is an expression in which variable and constant are combined with the sign of fundamental operation plus minus multiply and division. जब हम constant यानी numbers और variables यानी letters उनको combine कर देते हैं plus minus multiply या division sign से, तो वो हमारे पास जो एक्सप्रेशन होता है दैट इज द एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन. लाइक यू कैन सी सम एग्जांपल, 3x² प्लस 5x + 6 इज एन एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन. इन दिस 3x², 5x एंड 6 आर कॉल्ड द टर्म्स. ओके, दे आर सेपरेटेड बाय प्लस साइन, दीज आर द टर्म्स. So each term of an expression is separated by sign plus or minus. तो जो भी terms होंगी किसी भी expression में वो plus या minus sign से separate होंगी, right? So a term could be a constant like number 6, 7, 10, a variable or unknown like x, y, z, etc. A product of constant and an unknown number like 6xy, 7xy, 7x² तो जो term है वो एक number भी हो सकती है, एक variable भी, या फिर उनका combination with the multiply sign. Okay? A product of two or more unknown numbers like x², x²y, ab²c तो ये सारे क्या है? These all are terms. Right? For example, a part 4x² plus 3x + 4 is an algebraic expression. Terms कौन कौन सी है इसमें? Three terms हैं, 4x², 3x and 4. ऐसे b part में a² - 2a + 6 is an expression.
its terms are a square 2a and 6 minus 2a. Okay, with sign, you will take with sign minus 2a, right? Now types of expression, ab hum types ki baat karte hain. An algebraic expression containing one term, agar usme sirf ek hi term hai, usko hum bolte hain monomial, jaise 6x square y hai. This is only one term. Multiply sign से one term बन जाती है, okay? Like 3a cube, one term, और minus 8. Now next, an algebraic expression containing two terms is binomial. अगर दो term है, तो क्या बन जाएगी? Binomial, okay? जैसे x cube y cube plus 2y cube, या फिर a square b plus 9. आप कुछ भी ले सकते हैं, 2 plus xy. Two terms means binomial. An expression containing three terms, जिसमें three terms होंगे, उसको हम बोलेंगे trinomial. Like minus 2ab plus 9ab cube minus 8ab cube. So this is trinomial. The general name for all expression with two or more terms is polynomial. अगर two या two से ज़्यादा terms हैं, तो उसको हम polynomial भी बोल सकते हैं. So, however, a monomial or a polynomial can have no literal or variable in the denominator. So, 3 by x is not a monomial. कभी भी जो variable है, जो letter है, वो नीचे नहीं आएगा, denominator में नहीं आएगा. Number आ सकता है, but variable will not occur as a denominator. So, this is not a polynomial. क्योंकि यहाँ पे एक टर्म में y जो है वो डिनोमिनेटर है. सो दिस इज नॉट अ पॉलिनोमियल. नाउ सम इंफॉर्मेशन इज फॉर यू. बाइनोमियल्स एंड ट्राइनोमियल्स आर आल्सो पॉलिनोमियल्स. नंबर विच आर मल्टीप्लाइड विद वेरिएबल्स आर कॉल्ड कोफिशिएंट्स. अभी आप पढ़ेंगे इसके बारे में, कोफिशिएंट के बारे में, इट वुड बी मोर क्लियर टू यू. नाउ see constant, coefficient and powers. A term in an algebraic expression which has no literal factor is called a constant. जिसमें कोई भी literal factor नहीं होगा, that is constant. Like 5a square plus 2b plus 3. 3 जो है, 3 is a constant. 3 के साथ a नहीं है, b नहीं है, कुछ भी नहीं है. So 3 is the constant term, यानी सिर्फ number. Okay, so here the power of a is 2 and the power of b is 1. आप देख सकते हैं a की power 2 है और b की power क्या है? 1. So in an algebraic term, any one of the factor is the coefficient of the product of the other factors. Suppose हमने minus 6 a square b लिया है. तो minus 6 क्या है? That is the coefficient of other, जो बाकी रह गए a square b. So, minus 6 is the coefficient of a square b. 6b is the coefficient of minus a square. आपने इस टर्म ली minus 6 a square b. Minus 6 is the coefficient of a square b. और आप कह सकते हैं कि minus 6 a square is the coefficient of b. जो remaining है, उसका वो coefficient बन जाएगा. Okay? So, terms in an expression which have the same literal factors are called like terms. कुछ terms होती हैं जिनके variable same होते हैं, उनको हम बोलते हैं like terms. And terms which do not have the same literal factors are called unlike. और जिसके common same variable नहीं होंगे, उनको हम बोलेंगे unlike terms. देखो, आपके पास example है 3x square y and minus 4x square y. इसमें क्या है? These are same, variables are same, दोनों में x की power 2 and y, okay? और ये भी third term है, इसमें भी x की power 2 y, so these are like terms. अब हमने ये three terms ली है, 3xy, 3ab and x2y2, इसमें क्या है? xy है, ab है and x2y2, these are totally different, so these are unlike terms. ओके, आप ऐसे भी सपोज 2x है या 3y है, सपोज 2x एंड 3yx, तो ये भी क्या है? हमारे अनलाइक है. अगर 2xy एंड -3xy, दीज आर लाइक, राइट?
Now addition and subtraction. To add two or more algebraic expression, group the like terms and add their constant coefficient. जब भी हम दो या दो से ज़्यादा expression को हमें add करना है तो हमें लाइक टर्म्स को ऐड करना है, यानी लाइक टर्म्स के जो न्यूमेरिकल नंबर जो है उनको ऐड कर दो. सपोज आपके पास एक एग्जांपल है 3x² प्लस वाई प्लस जी एंड 4x² माइनस 2y, इन दोनों को ऐड करना है. तो आपके पास 3x² एंड 4x², दीज आर लाइक टर्म्स, तो आप इन दोनों को कंबाइन कर देंगे. y एंड माइनस 2y, इन दोनों को कंबाइन कर देंगे. एंड g इज द ओनली वन टर्म, उसको हम एज इट इज लिख देंगे. नाउ 3 + 4, इट बिकम्स 7x². कुछ बच्चे क्या करते हैं, एक मिस्टेक करते हैं इसमें, दे चेंज द वेरिएबल. एडिशन और सब्ट्रैक्शन में वेरिएबल चेंज नहीं होता. 3x² 4x² है तो आंसर x² में ही आएगा, दैट इज 7x² प्लस y माइनस 2y, सो व्हाट विल यू गेट, माइनस 1y प्लस g. ओके, तो ऐसे ही हम सब्ट्रैक्शन करेंगे. टू सब्ट्रैक्ट एन एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन फ्रॉम अनदर, चेंज द साइन ऑफ ईच टर्म्स इन द एक्सप्रेशन टू बी सब्ट्रैक्टेड एंड देन ऐड द टू एक्सप्रेशन. जिसको हमें माइनस करना है उसके हमें साइन चेंज करने हैं. जैसे आपके पास क्या है, 6a माइनस 4b में से 3a प्लस 4b को माइनस करना है, तो हमने क्या किया, इसका साइन प्लस था माइनस बना दिया, ये भी प्लस है, इसको भी माइनस में चेंज कर दिया. नाउ 6a 3a, और सब्ट्रैक्शन भी आप लाइक टर्म का कर सकते हैं, अनलाइक का नहीं. ओके, तो 6 - 3 दैट इज 3a, हेयर -4 - 3 दैट इज -7b. ओके, इसको हम ऐसे भी लाइन में भी लिख सकते हैं, 6a माइनस 4b माइनस 3a प्लस 3b है, साइन चेंज हो जाएगा, -3a -3b, देन वी कैन कंबाइन a एंड b, 6a माइनस 3a 3a माइनस 4b माइनस 3b माइनस 7b. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. ओके, नाउ एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन कैन ऑल्सो बी डन बाय द वर्टिकल मेथड बाय राइटिंग द एक्सप्रेशन वन बिलो द अदर सो दैट ऑल द लाइक टर्म्स आर इन द सेम कॉलम. आप एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन रो मेथड से भी कर सकते हैं, कॉलम मेथड से भी कर सकते हैं, वट एवर यू लाइक. ओके, नाउ वन इंफॉर्मेशन इज फॉर यू, वेरी इंपॉर्टेंट, वेन राइटिंग एक्सप्रेशन इन्वॉल्विंग सब्ट्रैक्शन और डिवीजन, ऑर्डर इज इम्पॉर्टेंट. जब भी हम डिवीजन करते हैं, सब्ट्रैक्शन करते हैं, ऑर्डर इज वेरी इंपॉर्टेंट. सपोज आप 6 / 2 करते हैं या 2 / 6, आर दी सेम? नो, 6 / 2 इज 3. ओके, दैट्स वाई x / 2 and 2 / 6, these are not same. Okay, now the next is, in algebraic expressions multiplication and division are usually written without the symbol multiply and division. Like 3 multiply x hai to hum 3x likh denge usko, it is understood ki unke beech mein multiply sign hai, aur division ko hum 3 / x we can write like this. So one puzzle is there, you can try this one on your own. Now check yourself, one table is given, you can go through this table, like some expression given, find out the constant, then coefficient, number of terms and highest power of variable. Now we are coming to example. Example 1, add 5x² minus 1/4x plus 2/3y, 2/5x² plus 1/3x plus 2/3y. And the third expression -x² plus 1/2x minus y. तो addition है, तो हम इन तीनों expression के बीच में plus sign put कर देंगे. Okay, अब हम क्या करेंगे, like terms को collect करेंगे और उन्हें add करेंगे. तो 5x² plus 2/5x² minus x², then x की term collect करेंगे, -1/4x + 1/3x + 1/2x.
Now collect y term, 2 by 3y plus 2 by 3y minus y. Okay? अब आप क्या करेंगे, x स्क्वायर है यहाँ पर, तो आप इनके जो कॉफिशेंट है 5, 2 by 5 एंड माइनस 1, उनको ऐड कर दो एक ब्रैकेट में और x स्क्वायर को बाहर लिख दो. सिमिलरली x को बाहर लिख देंगे, ब्रैकेट में ऐड दीज, माइनस 1 by 4 है तो माइनस 1 by 4 लेंगे, प्लस 1 by 3 प्लस 1 by 2 एंड देन y को बाहर ले लेंगे और इनके कॉफिशेंट को हम अंदर लिख देंगे, 2 by 3 प्लस 2 by 3 माइनस 1. तो अब सिंप्लीफाई कैसे करना है, यू नो वेरी वेल, बाय टेकिंग एलसीएम. इसका एलसीएम 5 लेंगे तो आपके पास आएगा 22 by 5 एक्स स्क्वायर. ऐसे इसका एलसीएम लेंगे 12 आएगा, दैट इज 7 by 12 एक्स प्लस 7 by 12 एक्स एंड देन we will solve it, तो आपके पास आएगा plus 1 by 3 y. Okay, आपको you have to be very careful about the sign, plus आएगा या minus आएगा, तो आपको बड़े ध्यान से इसको addition करना है, right? Now, example 2, subtract 3y square minus 2xy minus 7 by 2x square from माइनस 2 by 3y square plus 3 by 2xy plus 2x square. तो हम सेकेंड एक्सप्रेशन को आगे लिख देंगे माइनस फर्स्ट एक्सप्रेशन. यू नो वेरी वेल, जब माइनस साइन किसी ब्रैकेट के बाहर होता है तो उसके साइन चेंज हो जाते हैं. तो ये क्या बन जाएगा, माइनस 3y square plus 2xy plus 7 by 2x square. अब हम कलेक्ट कर लेंगे लाइक टर्म्स, इसमें y स्क्वायर भी है, xy भी है और x स्क्वायर भी है. तो हम सबको अलग अलग करके फिर सिंप्लीफाई कर देंगे ब्रैकेट में, देन वी आर गेटिंग दिस वन. ओके, सो आई होप दिस इज क्लियर टू यू. प्रैक्टिस सच टाइप ऑफ क्वेश्चन, दीज आर वेरी इंटरेस्टिंग. नाउ कॉन्सेप्ट हाइलाइट्स, इन एडिंग एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन वी ग्रुप द लाइक टर्म्स ऑफ द एक्सप्रेशन एंड देन ऐड द लाइक टर्म्स टू गेट द result. In subtracting algebraic expression, we change the sign of each term of the expression to be subtracted and then add the like terms to get the result. Addition and subtraction of algebraic expression can be done by horizontal and column method. आप कैसे भी कर सकते हैं, okay? So now exercise 11.1, question based on such type of examples. You can try these one, like the first one, addition. So add kaise karenge hum? Like this one, 2x square minus 2y square plus 3y square minus 7x square plus 5x square minus y square. So you can combine the like terms and then you can do. Similarly, second question also you can try, like c part minus a minus b from a plus b. तो आप कैसे करेंगे, ए प्लस बी माइनस माइनस ए माइनस बी, यानी ए प्लस बी प्लस ए प्लस बी. बिकॉज इफ माइनस इज आउटसाइड द ब्रैकेट वी चेंज द साइन, सो इट बिकम्स 2a प्लस 2b, राइट? सो लाइक दिस यू कैन ट्राई रिमेनिंग पार्ट्स. So these are also based on such type of examples. You can try these one. Now we are talking about multiplication. So multiplication in algebra follows the same rules as multiplication of rational numbers and exponents. कैसे करेंगे हम? Let's see. Multiplication of monomials. पहले हम बात करते हैं monomials की, यानी single single term को कैसे multiply करना है. So let us see how using the rules we can multiply a monomial by one or more monomials. So what to do? Multiply the constant coefficient together, जो numbers हैं उनको पहले आप multiply कर दो, फिर multiply the common literals together using the multiplication rule for exponents. जैसे हम exponent में करते हैं, x into x करते हैं suppose. So it becomes x की power 2. y square into y है तो इट बिकम्स y की पावर 3. पावर क्या हो जाती है, एड.
ओके सो हेयर ऑल्सो आपने क्या करना है, नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है और फिर जो वेरिएबल्स हैं उन्हें कंबाइन करना है. अगर वो सेम है तो उनकी पावर कंबाइन कर दोगे, ऐड कर दोगे. अगर वो डिफरेंट है तो उन्हें आप एज इट इज़ लिख दोगे. जैसे यहाँ पर 2 × 5 भी है हमारे पास, तो ये क्या बन जाएगा, 2 × 5 10 AB. सो 10 AB इज़ द आंसर. नाउ मल्टीप्लीकेशन ऑफ ए बाइनोमियल बाय अ मोनोमियल, यानी टू टर्म्स को एक सिंगल टर्म से मल्टीप्लाई करना. कैसे करना है, व्हेन ए बाइनोमियल इज मल्टीप्लाइड बाय अ मोनोमियल द डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी इज अप्लाइड. सो इफ ए इज अ मोनोमियल एंड बी एंड सी आर टर्म्स ऑफ द बाइनोमियल, तो हम क्या करेंगे, जैसे डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में करते हैं 1 by 1, पहले ए को बी से कर दिया, फिर प्लस ए इंटू सी. नाउ एग्जाम्पल 1, मल्टीप्लाई 4x - 5y² / 3x³. तो हम क्या करेंगे, मोनोमियल को बाहर लिख देंगे 3x³ ब्रैकेट 4x - 5y². तो आप क्या करेंगे, 3x³ × 4x, ओके, देन माइनस 3x³ × 5y². आपने साइन का ध्यान रखना है, ये प्लस की टर्म को आप माइनस से मल्टीप्लाई कर रहे हैं. यू नो वेरी वेल प्लस इंटू माइनस दैट इज माइनस साइन. तो 3x³ को हमने दोनों के साथ 1 by 1 मल्टीप्लाई कर दिया. सो व्हाट आर यू गेटिंग, 3 × 4 = 12. अब आप देखो x³ सेम है तो पावर ऐड हो गई, x की पावर 4 माइनस 3 × 5 = 15, x की पावर 3 y² सो दिस इज द हॉरिजॉन्टल मेथड ऑफ मल्टीप्लीकेशन. ओके और यहाँ पे हम ऐसे भी कर सकते हैं बाय वर्टिकल मेथड. कैसे, बाइनोमियल को हमने ऊपर लिखा, मोनोमियल को हमने नीचे लिख दिया, देन 3x³ × 4x = 12x² देन प्लस माइनस माइनस 3 × 5 = 15 x³ y² बट यू प्रेफर दिस हॉरिजॉन्टल मेथड बिकॉज इन हायर क्लासेस वी डू बाय दिस वे. ओके तो अभी से आप प्रैक्टिस करेंगे देन यू वुड बी परफेक्ट, राइट. आई होप दिस इज क्लियर टू यू, इट्स वेरी इंटरेस्टिंग. सो नाउ एग्जाम्पल 2, सिंप्लीफाई 6x² - 4x, ब्रैकेट में है x - 1 प्लस x × 4 + 5x एंड वेरीफाई योर आंसर फॉर x = -1. अब इन्होंने सिंप्लीफाई मीन्स उसको सॉल्व करना है हमें एक्सप्रेशन को, तो आप कैसे करेंगे, लाइक हियर 6x² तो एज इट इज आएगा, अब यहाँ -4x ब्रैकेट x - 1 है यानी इन दोनों की मल्टीप्लीकेशन, तो हम क्या करेंगे, -4x × x दैट इज -4x × x, राइट. अब -4x को हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, -1 से, और आप डायरेक्टली यू कैन राइट द साइन, -× - क्या बन जाएगा, प्लस. सो 4x × 1 प्लस x × 4 = 4x एंड 5x × x. अब हम कंबाइन कर देंगे टर्म्स को, फर्स्ट टर्म तो एज इट इज रहेगी 6x², इट बिकम्स -4x², इट बिकम्स -, +4x, इट इज +4x, इट इज 5x². अब आप कलेक्ट कर लेंगे लाइक टर्म्स को, यानी x² 6 - 4 +2 + 5, ये बन जाएगा हमारा +7. 4 + 4 एक्स है दोनों, दैट इज +8x. सो दिस इज द आंसर. ओके यहाँ तक आपका आंसर आ गया, बट इन्होंने बोला है वेरीफाई योर आंसर फॉर x = -1, यानी हमने चेक करना है कि हमारा आंसर x = -1 वैल्यू के लिए करेक्ट है या नहीं है. तो उसके लिए हम क्या लेंगे, जब भी वेरिफिकेशन करते हैं वी टेक लेफ्ट हैंड साइड एंड राइट हैंड साइड बोथ. सो फर्स्ट लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, हम x की वैल्यू -1 पुट कर देंगे लेफ्ट हैंड साइड में. ओके इसको सिंप्लीफाई करेंगे, यू विल गेट -1. फिर राइट हैंड साइड यानी जो आंसर आपके पास आया है 7x² + 8x, तो x की जगह आप -1 लगा देंगे,
तो ये क्या बन जाएगा, 7 इंटू माइनस वन माइनस वन, यू नो प्लस 7 एंड माइनस 8, दिस इज माइनस 1. सो यू कैन सी बोथ द साइड्स आर सेम, माइनस 1 माइनस 1, इट मीन्स लेफ्ट हैंड साइड इक्वल्स टू राइट हैंड साइड. ओके, आई होप दिस इज क्लियर टू यू. राइट, नाउ एग्जाम्पल 2, मल्टीप्लाई. अब हमारे पास क्या है, 3 मोनोमियल्स हैं, माइनस 3x टू y, 6xy टू 2xy. तो सिंपली व्हाट टू डू, मल्टीप्लाई द नंबर्स फर्स्ट, माइनस 3 इंटू 6 इंटू 2, नंबर्स को लिख देंगे, फिर हम वेरिएबल्स को ले लेंगे, x टू x, x, y, y टू y. राइट, अब आपके पास ये क्या आ जाएगा, माइनस 36 एक्स 4 वाई 4, बिकॉज पावर 1 1, 2 प्लस 1 प्लस 1 4, एंड हेयर ऑल्सो 1 प्लस 2 प्लस 1 दैट इज 4. सो दिस इज द आंसर, वेरी सिंपल. नाउ बी पार्ट, 9 पी क्यू आर क्यूब माइनस 4 पी स्क्वायर आर एस एंड क्यू आर है, 3 टर्म्स हैं. तो पहले हम नंबर्स को ले लेंगे, 9 इंटू माइनस 4 इंटू 1, फिर हम वेरिएबल्स को कंबाइन कर देंगे, लाइक पी एंड पी स्क्वायर, क्यू एंड क्यू, आर क्यूब आर एंड एस सिंगल. ओके, तो अब आप पावर ऐड कर दो, पी की पावर 1, पी की पावर 2, इट बिकम्स पी की पावर 3. नंबर्स को मल्टीप्लाई करोगे, 9 फोर जो 36, और एक नंबर नेगेटिव है, तो इट वुड बी माइनस 36. राइट, पी क्यूब क्यू 2 आर 5 एंड एस. ओके, सो दिस इज द आंसर, आई होप दिस इज क्लियर टू यू. नाउ एग्जाम्पल 3, मल्टीप्लाई, देर आर 2 मोनोमियल्स, 2x स्क्वायर वाई बाई माइनस 6xy स्क्वायर. तो माइनस 6 इंटू 2 माइनस 12 आ जाएगा, x 2 इंटू x, y इंटू y 2, तो माइनस 12 एक्स क्यूब वाई क्यूब. ऐसे एग्जाम्पल 4 है हमारे पास, मल्टीप्लाई, माइनस 3a स्क्वायर 5ab क्यूब माइनस 2 बाई 5a क्यूब माइनस b. 4 मोनोमियल्स हैं, उनको मल्टीप्लाई करना है और फिर हमें अपना रिजल्ट वेरीफाई करना है, a इक्वल टू 1 एंड b इक्वल टू 2 के लिए. सो लेट्स स्टार्ट. स्टार्ट मल्टीप्लीकेशन, आप पहले नंबर्स को ले लेंगे, माइनस 3 इंटू 5, माइनस 2 बाई 5 एंड माइनस 1. ओके, अब आपके पास कितने नेगेटिव साइन है, 1 2 3 नेगेटिव है, इट मीन्स आंसर वुड बी नेगेटिव. आप इनको मल्टीप्लाई कर दो, 5 5 कैंसिल हो जाएगा, 3 2 6 माइनस 6. अब हम वेरिएबल्स पे आ जाते हैं, a2 a1 a3, तो कितने a की पावर 6 एंड b3 and 1, दैट इज b4. सो दिस इज द आंसर. ओके, अब हमें वेरीफाई करना है, तो हम पहले लेफ्ट हैंड साइड में आ जाएंगे, लेफ्ट हैंड साइड में हम वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे, a को 1 एंड b को 2, तो ये नंबर क्या बन जाएगा, माइनस 3, दिस इज 5 इंटू 1 इंटू 8, ओके 40, ये क्या बनेगा, माइनस 2 बाई 5 इंटू 1, दैट इज माइनस 2 बाई 5 ओनली, एंड दिस इज माइनस 2. तो इन नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे, वी आर गेटिंग माइनस 96. नाउ कम टू द आंसर, राइट हैंड साइड, इसमें हम वैल्यू पुट करेंगे, माइनस 6 इंटू 1 की पावर 6 एंड 2 की पावर 4. सो व्हाट वी आर गेटिंग, वी आर गेटिंग माइनस 96. इट मीन्स आर मल्टीप्लीकेशन, आर आंसर इज करेक्ट. ओके, सो आई होप दिस इज क्लियर टू यू. नाउ मल्टीप्लीकेशन ऑफ ए बाइनोमियल बाय अ बाइनोमियल. अब हम क्या करते हैं, 2 टर्म्स को 2 टर्म्स से मल्टीप्लाई करना है, इट्स वेरी ईजी एंड इंटरेस्टिंग. सो लेट्स स्टार्ट. अ बाइनोमियल कैन बी मल्टीप्लाइड बाय अनदर बाइनोमियल बाय यूजिंग द डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लीकेशन ओवर एडिशन ट्वाइस. सो दस ए प्लस बी इंटू सी प्लस डी, यानी हम जब दो बाइनोमियल्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी को यूज़ करेंगे 2 टाइम्स. कैसे, फर्स्ट आपके पास बाइनोमियल है ए प्लस बी, सेकेंड है सी प्लस डी.
सो व्हाट वी आर डूइंग, हमने फर्स्ट टर्म ले ली ए एंड देन सेकंड ब्रैकेट एज इट इज. नाउ चूज अ सेकंड टर्म. सेकंड टर्म इज प्लस बी देन सेकंड ब्रैकेट सी प्लस डी एज इट इज. ओके, यू हैव टू राइट ओवर साइन हेयर जो भी सेकंड टर्म का है, प्लस है या माइनस है, बिकॉज चिल्ड्रन दे ऑलवेज मेक अ मिस्टेक. यहाँ पे साइन नहीं लिखते हैं. अगर यहाँ पे आप साइन नहीं लिखेंगे इसका मतलब वो क्या है, मल्टीप्लीकेशन. बट हेयर शुड बी प्लस और माइनस डिपेंड्स अपॉन द सेकेंड टर्म. ओके, सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल अबाउट दिस. वंस अगेन आई एम टेलिंग यू, एक बार और आप इसको समझ लें. फर्स्ट टर्म ए देन सेकेंड ब्रैकेट देन सेकेंड टर्म, प्लस है या माइनस है जो भी है उसको लिखेंगे, देन सेकेंड ब्रैकेट एज इट इज. नाउ ओपन इट, ए इंटू सी प्लस ए इंटू डी. ओके, देन प्लस बी इंटू सी प्लस बी इंटू डी, तो हम मल्टीप्लाई कर देंगे. ओके, फिर जो भी लाइक टर्म्स हैं उनको हम कंबाइन कर देंगे, अनलाइक टर्म्स हैं तो उनको हम एज इट इज छोड़ देंगे. Now notice that to multiply two binomials, each term of one binomial is multiplied by each term of the other binomial and the products are added. We can carry the multiplication in two ways as shown by the following examples. Hum multiplication two methods se kar sakte hain. You can understand by this example. Ek hai vertical method aur ek hai horizontal method. See, first see example 5, multiply 2x plus 3y by 3x minus 2y. अब टू binomials हैं, एक को हमने ऊपर लिखा और एक को हमने नीचे, 3x minus 2y. Okay, अब multiply start करते हैं. अब इसमें 2 terms हैं, तो 1 by 1 करेंगे. पहले minus 2y से कर दो या 3x से, as you wish, there is no problem. आप जैसे मर्जी कर सकते हैं. So, minus 2y into 2x, minus 4xy, minus 2y into 3y, minus 6y2. आपको साइन का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना है कि क्या साइन लगाना है. प्लस माइनस माइनस, माइनस माइनस प्लस, प्लस प्लस प्लस. ओके, सो माइनस टर्म को आप प्लस टर्म से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इट वुड बी नेगेटिव. देन माइनस इंटू प्लस, इट इज़ ऑल्सो नेगेटिव. ओके, अब हम करेंगे 3x को दोनों से मल्टीप्लाई वन बाय वन. 3x इंटू 2x, 6x स्क्वायर. देन 3x इंटू 3y प्लस 9xy. अब आप देखो, आप कंबाइन कर दो टर्म्स को, अगर कोई लाइक टर्म्स हैं. सो दीज टू आर लाइक टर्म्स, माइनस 4xy एंड 9xy. तो ये क्या आ जाएगा, प्लस 5xy. और बाकी जो टर्म्स हैं, माइनस 6y स्क्वायर प्लस 6x स्क्वायर एज इट इज. ओके, सो दिस इज द आंसर. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. नाउ आई एम टेलिंग यू हॉरिजॉन्टल मेथड. इसमें हम कैसे करेंगे, जैसे आई हैव एक्सप्लेन टू यू इन दिस द सेम वे. आपने क्या करना है, फर्स्ट टर्म 2x लिखा एंड देन सेकंड ब्रैकेट एज इट इज. नाउ सेकंड टर्म प्लस 3y एंड देन सेकंड ब्रैकेट एज इट इज. नाउ ओपन द ब्रैकेट्स, 2x इंटू 3x, 6x स्क्वायर. 2x इंटू माइनस 2y, माइनस 4xy. Then plus 3y into 3x plus 9xy plus 3y into minus 2y minus 6y square. So 6x square minus 6y square as it is, और इन दोनों को combine कर दिया, that is plus 5xy. I hope this is clear to you. No problem. Now example 6, multiply 3a square plus 2b square by 2a square minus b square and then verify the result for a equal to 2 and b equal to minus 2. So by any method you can do, by vertical method or by horizontal method as you wish. The horizontal method I am telling you, 3a square plus 2b square into 2a square minus b square. So humne kya kiya, 3a ko 3a square बाहर लिखेंगे, then second bracket plus
2b square, then second bracket as it is. Now open it, 3 into 2, 6a4. Then plus minus minus 3a square, b square. Plus 2 into 2, 4a square, b square. Plus minus minus 2b4. Now a4 and b4 single terms हैं, तो वो as it is आ जाएंगे, 6a4 minus 2b4. और इन दोनों को हम कंबाइन कर देंगे, सो वी आर गेटिंग प्लस ए स्क्वायर बी स्क्वायर. ऐसे आप वर्टिकल मेथड से कर सकते हैं, राइट. नाउ वेरिफिकेशन है, तो ए इक्वल टू 2 एंड बी इक्वल टू माइनस 2. फर्स्ट हम लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, लेफ्ट हैंड साइड 3a² प्लस 2b², इसमें हम a और b की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे. सो व्हाट वी आर गेटिंग, 3 इंटू 2² प्लस 2 इंटू माइनस 2², ये क्या बन जाएगा, 3 इंटू 4 12, एंड दिस इज माइनस 2 की पावर 2 है तो प्लस 4, 4 इंटू 2 प्लस 8, सो 12 प्लस 8. और सेकेंड ब्रैकेट में क्या आएगा, 2a² माइनस बी स्क्वायर, यहाँ वैल्यू लगाएंगे तो दिस इज 4, सो 20 इंटू 4 यानी दिस इज 80. ऐसे हम आंसर हमारे पास है 6a4 प्लस ए स्क्वायर बी स्क्वायर माइनस 2b4, इसमें सब्सटीट्यूट करेंगे ए और बी की वैल्यू, सो वी आर गेटिंग 6 इंटू 2 की पावर 4 प्लस 2 की पावर 2 इंटू माइनस 2 की पावर 2 माइनस 2 इंटू माइनस 2 की पावर 4. तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे, 96 प्लस 16 माइनस 32, आंसर इज 80, सो बोथ द साइड्स आर equal. Okay, I hope this is clear to you. Now we are coming to example 7. Multiply 3x² minus 2x plus 6 by x plus 3. अब हम trinomial को binomial से कर रहे हैं. Same way है, जैसे binomial को binomial से करते हैं, ऐसे हमें trinomial को binomial से करना है. तो आप क्या करोगे, दिस इज़ अ वर्टिकल मेथड. हमने ट्राइनोमियल को ऊपर लिखा 3x² माइनस 2x प्लस 6 और नीचे लिख दिया x प्लस 3. तो पहले आप 3 से मल्टीप्लाई कर दो सब टर्म्स को, ऊपर की टर्म्स को. 3 3 इज़ अ 9x² माइनस 6x प्लस 18. अब x से सबको मल्टीप्लाई कर दो, व्हाट आर यू गेटिंग, x इंटू 3x² दैट इज 3x³ माइनस 2x² प्लस 6x. अब हम कंबाइन करेंगे लाइक टर्म्स को. फर्स्ट हम देखें x³ ओनली वन टर्म, तो एज इट इज. अब x² की टर्म प्लस 9 माइनस 2 प्लस 7, देन x कैंसिल एंड प्लस 18 एज इट इज. सो दिस इज द वर्टिकल मेथड. नाउ कम टू हॉरिजॉन्टल मेथड. हॉरिजॉन्टल मेथड में हमने पहले बाइनोमियल को लिख दिया और फिर ट्राइनोमियल को. देन द सेम वे, फर्स्ट टर्म x एंड ट्राइनोमियल एज इट इज, प्लस सेकेंड टर्म प्लस 3 एंड द सेकेंड ब्रैकेट एज इट इज. अब ओपन कर दो, x इंटू 3x² 3x³, x इंटू माइनस 2x माइनस 2x² प्लस 6x, देन 3 इंटू 3 9x² माइनस 6x प्लस 18. अब हम कंबाइन कर देंगे लाइक टर्म्स को एंड देन वी आर गेटिंग दिस आंसर. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. सो वेरी इंटरेस्टिंग. नाउ 11.2 बेस्ड ऑन सच टाइप ऑफ क्वेश्चन, यू कैन ट्राई दीज सम्स ऑन योर ओन. नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट आइडेंटिटीज. आइडेंटिटीज मीन्स यू कैन से फॉर्मूलाज. Products of some binomials occur very frequently in algebra. It is therefore useful to remember their answer. कुछ ऐसे products हैं जो हम algebra में use करेंगे, तो उसके लिए we have to keep in mind these formulas, these identities. See how. अगर आपने suppose दो binomials लिए हैं a plus b, same a plus b. आप सेम बाइनोमियल को मल्टीप्लाई कर रहे हो, यानी व्हाट आर यू डूइंग, ए प्लस बी इंटू ए प्लस बी. अगर आप अकॉर्डिंग टू रूल एज आई टोल्ड यू कैसे ओपन करना है, फर्स्ट टर्म ए देन सेकंड ब्रैकेट, सेकंड टर्म देन सेकंड ब्रैकेट, ओपन करो ए इंटू ए स्क्वायर प्लस ए बी प्लस ए बी
प्लस बी स्क्वायर। तो ये फॉर्मूला क्या बन जाएगा हमारा, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी। और यहाँ पे इसको हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों सेम है, तो वी कैन राइट इन एक्सपोनेंट फॉर्म ए प्लस बी की होल पावर टू। तो यू हैव टू कीप इन माइंड इफ समबडी आस्क वॉट इज ए प्लस बी होल पावर टू और वॉट इज ए प्लस बी स्क्वायर, इट मीन्स ए स्क्वायर यानी फर्स्ट टर्म का स्क्वायर प्लस सेकेंड टर्म का स्क्वायर प्लस टू इंटू फर्स्ट टर्म इंटू सेकेंड टर्म। सो दिस इज द आंसर। ऐसे अगर हम दो बायनोमियल्स लेंगे बट उनका बीच का साइन क्या होगा, माइनस, टर्म सेम है तो ये क्या बन जाएगा, ए माइनस बी की पावर टू। तो जब आप इन्हें ओपन करेंगे यू आर गेटिंग ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी। तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है, ए प्लस बी होल पावर टू में ऑल टर्म्स आर पॉजिटिव, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी, और ए माइनस बी होल पावर टू में दिस टर्म इज नेगेटिव, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी। राइट नाउ अब अगर एक में प्लस साइन है और एक में माइनस साइन है बट टर्म्स आर सेम एंड दे आर हैविंग डिफरेंट साइन, तो जब आप इसे ओपन करेंगे तो इसमें कोई भी ए बी वाली टर्म नहीं आएगी, आपके पास सिर्फ आएगा ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। राइट सो ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इज ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी। दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट, सो दीज आर नोन एज आइडेंटिटीज एज दे आर ट्रू फॉर ऑल वैल्यूज ऑफ ए एंड बी। ओके so you have to keep in mind these identities and now try the question. Example 1, verify the three identities for a equal to 7 and b equal to 3. So first hum lete hain a plus b ki power 2 yani a square plus b square plus 2ab. okay ab isme a aur b ki value put kar do, 7 plus 3 होल पावर टू अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला, ये बन जाएगा हमारे पास सेवन स्क्वायर प्लस टू इंटू सेवन इंटू थ्री प्लस थ्री स्क्वायर। तो जब आप इसे ओपन करेंगे तो इट इज़ हंड्रेड एंड दिस इज़ ऑल्सो हंड्रेड, टेन की पावर टू, सो लेफ्ट हैंड साइड इक्वल्स टू राइट हैंड साइड। ऐसे ही सेकेंड हम लेंगे ए माइनस बी की पावर टू, वो क्या है, ए स्क्वायर माइनस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर। तो यहाँ पे सेवन और थ्री पुट कर देंगे, यहाँ पुट कर देंगे सेवन और थ्री, तो आपके पास क्या आएगा, सेवन माइनस थ्री फोर की पावर टू, इस साइड सिक्सटीन आएगा। और जब आप इसे ओपन करेंगे इट इज़ ऑल्सो सिक्सटीन, सो लेफ्ट हैंड साइड इक्वल्स टू राइट हैंड साइड। नाउ कम टू थर्ड, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इक्वल्स टू ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी। ए स्क्वायर यानी सेवन स्क्वायर माइनस थ्री स्क्वायर, 49 माइनस 9 दैट इज 40। यहाँ पे 7 प्लस 3, 7 माइनस 3, 10 इंटू 4 दैट इज 40। सो बोथ द साइड्स आर इक्वल, सो हेंस दीज आइडेंटिटीज आर ट्रू फॉर ऑल द वैल्यूज। नाउ एग्जाम्पल 2, इवेल्युएट द फॉलोइंग यूजिंग आइडेंटिटीज। अब हमें इसमें आइडेंटिटीज को अप्लाई करना है, लाइक ए पार्ट 2x प्लस 3y होल पावर 2। तो इसमें हम कौन सी लगाएंगे आइडेंटिटी, फर्स्ट वन a प्लस बी की पावर 2, राइट। सो a इज 2x एंड b इज 3y, यानी a स्क्वायर 2x का स्क्वायर प्लस 3y का स्क्वायर प्लस 2ab, 2 इंटू 2x इंटू 3y। तो आपके पास क्या आएगा, 2x की पावर 2 क्या बनेगी, 4 यानी 2x इंटू 2x, 4x की पावर 2। ऐसे ही 2 इंटू 2 4 इंटू 3 12xy एंड 9y रेस पावर 2। ओके नाउ कम टू b, 4a माइनस 5b होल स्क्वायर। इसमें हम लगाएंगे कौन सी, a माइनस b की पावर 2, यानी a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर माइनस 2ab, जिसमें a क्या है हमारा 4a और b क्या है हमारा 5b।
तो ए की जगह हम लगा देंगे 4a और बी की जगह हम लिख देंगे 5b. सो 4a होल पावर 2 प्लस 5b होल पावर 2 माइनस 2 इंटू 4a इंटू 5b. सिंप्लीफाई करेंगे 16a स्क्वायर प्लस 25b स्क्वायर माइनस 40ab. ओके, नाउ वी आर डूइंग सी पार्ट 9/25x² माइनस 4/9y². इसको इवेल्यूएट करना है हमें. सो 9/25x की पावर 2 यानी किसका होल स्क्वायर बनता है, दिस इज 3/5x का होल स्क्वायर. और 4/9y² किसका बनेगा, 4 इज द स्क्वायर ऑफ 2, 9 इज द स्क्वायर ऑफ 3, सो इट इज 2/3y. सो इट बिकम्स 3/5x होल स्क्वायर, दैट इज 9/25x² एंड दिस इज द फर्स्ट टर्म एंड दिस इज द सेकेंड टर्म 2/3y होल पावर 2. तो ये क्या बन जाएगा हमारे पास, 3/5x माइनस 2/3y एक ब्रैकेट में और एक में 3/5x प्लस 2/3y. ओके, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इज इक्वल टू ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. नाउ वी आर कमिंग टू डी, दैट इज व्हाट इट इज गिवन, दैट 3a प्लस 7b इंटू 3a माइनस 7b. सो अगेन 1 इज विद प्लस साइन एंड 1 इज विद माइनस साइन. तो इसमें कौन सी आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे आप, थर्ड वन, a प्लस बी इंटू ए माइनस बी, दैट इज ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, यानी 3a प्लस 7b इंटू 3a माइनस 7b है. तो 3a की पावर 2 माइनस 7b की होल पावर 2 यानी 9a² माइनस 49b². नाउ एग्जाम्पल 3, इवेल्युएट द फॉलोइंग यूजिंग आइडेंटिटीज. अब हमें नंबर्स गिवन है लाइक a पार्ट 15² तो सम चिल्ड्रन व्हाट दे विल डू, दे विल डू 15 × 15. दिस इज रॉन्ग. ओके, बिकॉज हमें यूजिंग आइडेंटिटी मीन्स यूजिंग फॉर्मूला इसको करना है, यानी 15 को हम ऐसे ब्रेक करेंगे कि उनका स्क्वायर लेना ईजी हो. लाइक 15 इज 10+5, तो 10+5 की होल पावर 2, ये क्या बन जाएगा, 10 की पावर 2 ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab. हम वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देंगे, a की 10 एंड b की 5, सो वी आर कैलकुलेटिंग इट, दिस इज 225. जैसे अब 96 है तो 96 को भी आप 100 की फॉर्म में लिख सकते हैं, 100 माइनस 4 होल पावर 2. अब इसमें कौन सा फॉर्मूला अप्लाई होगा, सेकेंड, a माइनस बी की पावर 2 यानी a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2ab. इसमें a क्या है 100 और b क्या है 4, सो 100 की पावर 2 प्लस 4 की पावर 2 माइनस 2 इंटू 100 इंटू 4, सो वी कैन कैलकुलेट इट. सो आंसर इज 9216. नाउ कम टू दिस सी पार्ट, 5.2 × 4.8. अब देखो इसको हमें ऐसे लिखना है कि फॉर्मूला बने, ये a प्लस बी की होल पावर 2 तो नहीं बनेगा, ना ही a माइनस बी की होल पावर 2. तो 5.2 आई कैन राइट 5 + 0.2, और 4.8 को भी आई कैन राइट इन दिस फॉर्म, यस, 5 - 0.2. हमें इन दोनों को सेम नंबर्स के फॉर्म में लिखना है, आपने ऐसे नहीं लिखना 5 + 0.2 एंड 4 + 0.8, देन देर इज़ नो फॉर्मूला, बिकॉज टर्म्स शुड बी सेम, नंबर शुड बी सेम. तो हमने क्या किया, 5 + 0.2 × 5 - 0.2 ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, सो 25 - 0.04, दिस इज द आंसर. ओके, सो नाउ कॉन्सेप्ट हाईलाइट, एंड एक्सप्रेशन इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ कॉन्स्टेंट एंड वेरिएबल्स कनेक्टेड बाय एनी और ऑल ऑफ द 4 फंडामेंटल ऑपरेशन, प्लस माइनस मल्टीप्लाई एंड डिविजन. द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द एक्सप्रेशन सेपरेटेड बाय साइन प्लस और माइनस आर कॉल्ड द terms of the expression. When we multiply two monomials, the product will be product of the coefficient of the monomials and their variables.
While multiplying two binomials, each term of one binomial is multiplied by each term of the other and the products are added. Now, identity is a plus b whole power 2 a square plus 2ab plus b square. ऐसे a minus b whole power 2 a square minus 2ab plus b square. And a square minus b square is a plus b into a minus b. So, exercise 11.3 is based on such type of examples. You can go through these questions on your own. Now, some filling the blanks is given. You can try this one also, true, false. Now, we are coming to MCQ. Take the correct option in each of the following. Like the first one, 2x minus 3y plus 7 is what? It is a trinomial. Okay. Now, the second one, x equal to 2 and y equal to 3. The value of this expression 3x plus 2y. तो आपने क्या करना है? x को 2 put कर दोगे और y को 3. So 3 into 2, 6 plus 6. Answer is 12. The third one, the sum of 2xy and minus 7xy. जब इन दोनों को add करेंगे, तो answer is minus 5xy. The fourth one, on subtracting x square from minus 8x square. आपके पास क्या आएगा? Minus 8x square, minus x square, यानि minus 9x square. The fifth one, this is equal to, अब आप इसको simplify कर दो, like here, AB minus BA cancelled, minus BC plus BC cancelled, minus CA plus CA cancelled. AB and BA same thing, ऐसे ही AC and CA same thing. तो दोनों प्लस माइनस में है, तो हमने कट कर दिया इनको. BC भी नेगेटिव है और एक BC पॉजिटिव है, तो ऑल द टर्म्स कैंसिल, सो आंसर इज जीरो, राइट. नाउ द सिक्स्थ वन, व्हाट शुड बी सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम दिस एक्सप्रेशन टू ऑब्टेन x माइनस 2. जैसे हम 15 में से क्या सब्ट्रैक्ट करें कि 7 आ जाए, तो आप क्या करेंगे? 15 माइनस 7, रिजल्ट को माइनस कर देंगे गिवन एक्सप्रेशन में. ऐसे आपने क्या करना है? इस रिजल्ट को इसमें से माइनस कर देंगे. नाउ द सेवन वन, वैल्यू ऑफ 100 स्क्वायर माइनस 99 स्क्वायर. सो विच फॉर्मूला यू कैन यूज ओवर हियर? थर्ड आइडेंटिटी, 100 प्लस 99, ए प्लस बी, ए माइनस बी. तो ये क्या आएगा आपके पास? 199 into 1. So answer is A. Right? Now some assertion and reasoning given. You can go through this one. So I hope this chapter is clear to you. Go through the chapter. Any problem, we can discuss it. So thank you for watching this video. Stay connected with us till the next video. Have a nice day. Take care.